हेलीकॉप्टर चला दो। ओहो वाह, ये देखो हेलीकॉप्टर। ओहो ये तो क्रैश हो गई। चलो अभी तो यहाँ पे हमारे पास इतनी सारी गाड़ियाँ हैं, अब इन सभी को हम चलाएंगे इस पे। और ये देखो, और नीचे है गड्ढा। अब गड्ढे में बच्चों ये गिर जाएंगे सारे, और ये गड्ढे में आएगा यहाँ से। चलो अब स्टार्ट करते। चलो भाई पहली गाड़ी को छोड़ो धीरे से। चलो। ओहो वाह, ये देखो ये ऐसे खुल भी जाता है ये। वाह बच्चों, कैसे हो? आज की वीडियो में हमारे पास कई सारे गाड़ियाँ, ये देखो जैसे कि हमारे पास डंपर है, जेसीबी गाड़ी है, यहाँ पे हमारे पास रेस कार है, ये देखो छोटा ट्रेन है, ओहो हेलीकॉप्टर भी है, यहाँ पे देखो ये देखो डोरेमोन, अरे यहाँ पे तो काऊ है, शेर है, ये देखो कितने सारे खिलौने। यहाँ पे इंजन भी है हमारे पास, बड़ा जेसीबी है, ये देखो रिमोट कंट्रोल कार भी है। लेकिन आज इन सभी बस को हम चला के देखेंगे, और काफ़ी सारी वीडियो में हमने आपको बताया कि हमारे पास कितनी प्रकार की गाड़ियाँ हैं, लेकिन आज हमारे पे यूनिक गाड़ियाँ हैं बच्चों। तो वीडियो में बने रहना। जब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो फटाफट। ये देखो अब इसको चला कर देखते हैं हमारे पास, क्योंकि ये एक ऐसी गाड़ी है जो कि रोबोट भी बन जाती है, क्या आपको पता है? चलो दिखाता हूँ आपको चला कर। चलो भाई स्टार्ट करो। वाह ये देखो भाई साहब, वाह। पता है खुलता कैसे? ये देखो ये यहाँ पे रोबोट बन गया, देख रहे हो कितना प्यारा रोबोट है। वाह। चलो नेक्स्ट गाड़ी चलाओ। ओहो हमारे पास तो ये तो रिमोट कंट्रोल गाड़ी है, ये देखो कितनी यूनिक है। चलो इसे चालू करो। चलो भेजो इसे। और वाह कितनी तेजी से, ये देखो ये, वाह मतलब कितनी प्यारी गाड़ी है, ये देखो। ओहो ये देखो एक्सीडेंट हो गया। चलो तुम भी इधर चलो। चलो नेक्स्ट गाड़ी कौन सी हम पे? ओहो ये तो भाई पहाड़ों वाली गाड़ी है, जो कि पहाड़ों में चलती है और काफ़ी तेज चलती है यार। ये देखो इसके टायर्स में, ये देखो भाई इसके टायर्स में स्प्रिंग भी लग रहे हैं, ये देखो बच्चों कितनी प्यारी है। यहाँ से इसको स्टार्ट करता हूँ, ये देखो। ओ ये देखो भाई साहब कितनी यूनिक है। और वाह यहीं रुक गई। तो चलो फिर से स्टार्ट करते हैं। ये देखो नीचे आ गई। चलो नेक्स्ट वाली चलाते हैं हम। नेक्स्ट हम चलाएंगे इंजन वाली गाड़ी। इंजन वाली गाड़ी को लाया जाए भाई। और ये देखो भाई हमारे पास इंजन है। चलो इंजन वाले को स्टार्ट करते हैं यहाँ से, क्योंकि हमारी ये रिमोट वाली है इंजन। ये देखो चलो। वाह अरे कहाँ जा रही है? अरे वाह ये देखो। ओहो नो, ये देखो ये तो नीचे गिर गई। चलो नेक्स्ट हम चलाते हैं। यहाँ पे हमारे पास बड़ी वाली डंपर है। चलो इसे पहले बंद कर देते हैं बच्चों। ये चलो बंद हो जाओ यहाँ से। चलो नेक्स्ट हमारे पास डंपर। चलो डंपर को चलाते हैं और देखते हैं क्या आगे गाड़ियों को ये हटा देगा। वाह ये देखो। चलो आगे तुम भी चलो। अब नेक्स्ट हमारे पास स्कूल बस को चलाते हैं। चलो स्कूल बस को चलाओ। ओहो वाह ये देखो भाई स्कूल बस कितना प्यारा है हमारे पास। और ये देखो ये ऐसे ही आ रही है ये। चलो अब तुम भी साइड हो जाओ। और नेक्स्ट हम चलाते हैं छोटी कार है हमारे पास। वाह चलो इसे चलाओ, स्टार्ट करो। ओहो नो, ये देखो ये तो यहाँ पे क्रैश हो गया है। ये देखो ये भाई बहुत तेज चलती है तो गाड़ी। चलो दूसरा हमारे पास एरोप्लेन है। चलो एरोप्लेन को चलाओ। चलो। वाह ओहो नीचे ये तो गिर गई। चलो तुम भी साइड हो जाओ। अब चलाते हैं भाई। ये देखो कौन सी गाड़ी है ये, और ये तो काफ़ी खतरनाक वाली गाड़ी लग रही है, वो काफ़ी शायद तेज भागती है भाई। एक बार चला के दिखाओ। अरे वाह ये तो दोनों तरफ से चलती है। ओहो ये देखो। चलो मतलब इसे एक बार चला के दिखाओ भाई फटाफट। अरे वाह ये देखो भाई कितनी तेज चल रही है हमारे पास ये गाड़ी है जो, ये देखो। ओ ये भाई साहब। नेक्स्ट हमारे फिर से कार है। चलो चलाओ। चलो ओ वाह। चलो ये देखो भाई, ये देखो। चलो तुम इधर साइड हो जाओ। चलो हमने उसे फेंक दिया। चलो बस है, बस हमारा उल्टा है। चलो इसे चला के देखते हैं। ये देखो यहाँ से। चलो भाई इधर चलो। ओहो ये कौन सी है? ये तो लैम्बोर्गिनी है। चलो लैम्बोर्गिनी को चालू करो। वाह ये देखो भाई लैम्बोर्गिनी हमारे पास। चलो एक बार लैम्बोर्गिनी को फिर से चलाते हैं। ओहो वाह चलो। और ये कौन सी गाड़ी है हमारे पास? ये देखो ये तो काफ़ी बढ़िया है। ये तो हमारे पास छोटा डंपर है। चलो स्टार्ट करते हैं। वाह ये देखो। चलो नेक्स्ट कौन सी हम पे? ओहो जेसीबी को चलाओ भाई। जेसीबी। ओ भाई साहब वाह ये देखो ठोकर मार दिया यहाँ से। चलो यहाँ से आगे चलो। अब कौन सी आ गई? ओहो छोटा जेसीबी, और ये तो काफ़ी बड़ा और काफ़ी यूनिक है। कितना प्यारा जेसीबी। चलो चलाओ इसे। आ जाओ। चलो अब आई हमारे पास स्कूल बस की बारी। चलो स्कूल बस चलाओ। ये देखो भाई बच्चों स्कूल बस। चलो तुम इधर चलो।
ओहो हम पे तो अब आ गई हेलीकॉप्टर। चलो हेलीकॉप्टर चला दो। ओहो वाह ये देखो हेलीकॉप्टर। ओहो ये तो क्रैश हो गई। चलो अब नीचे। अब बारी आई हमारे पास किसकी भाई, जेसीबी की। चलो ओहो चलो ठोकर हो गया। चलो यहाँ पे रखो। अब बारी आती है, और ये कौन सी गाड़ी है बच्चों, ये देखो कितनी यूनिक और कितनी अच्छी लग रही है गाड़ी। ओहो वाह, चलो इसे चला कर देखते हैं। ओह और ये देखो भाई गाड़ी तो काफी पावरफुल लग रही है। चलो भाई अब बारी आती है ऑटो की। अरे हमारे पास तो ऑटो भी है। वाह कितना बढ़िया ऑटो है बच्चों, क्या आपको चाहिए? तो ये देखो पहले इसे हम चलाते हैं फिर आपको देंगे। चलो वाह चलो यहाँ से पार्किंग कर दो। अब बारी आई है किसकी? अब बारी आई है हमारे पास तो छोटा वाला ट्रेन है, ओह बच्चों वाला ट्रेन। चलो इसे चला के देखते हैं। ओह ओह वाह इसके तो कान भी हिल रहे हैं बच्चों, ये देखो इसके कान। ओहो वाह ओह डोरेमोन, ये देखो डोरेमोन को चलाते हैं। ओ ये देखो डोरेमोन तो गिर गया यहाँ पे, लेकिन हमारे पास देख लो बच्चों कितनी सारी गाड़ियाँ थी। ये देखो ओ इधर इतनी सारी गाड़ियों के बाद ये देखो कौन है यहाँ पे, तो इतने सारे एनिमल्स भी हैं। वाह ये देखो कितने सारे गाड़ियाँ थी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो बच्चों तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना।